चलिए खड़े हो जाइए जी। चल के दिखाइए मुझे आप। घूम जाइए। लेफ्ट साइड प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ बताइए पेन कैसे है? यहाँ पे स्टार्ट हो गया। आ जाइए। अब कैसा दर्द है आंटी? कुछ कम है? कुछ कम लग रहा है आंटी जी? पहले से कुछ बेटर लग रहा है?